हेलो भाई लोग। तो आज मैंने अपनी वर्कआउट स्टार्ट की बॉटम सबसे। उसके बाद मैंने डिक्लाइन पुशअप किया। दोनों मैंने 20-20 किए 2 सेट। उसके बाद मैंने योगा स्टार्ट कर दी और योगा में मेडिटेशन और क्या बोलते हैं ब्राह्मणी की। उसके बाद मैंने कोबरा स्ट्रेच करके अपना वर्कआउट को कर दिया ख़त्म। फिर मैंने खाए चने के बाद मैंने खाया खाना। आज मेरा टिफ़िन ये था। उसके बाद मैं शाम को जानते हैं अब ये खाता हूँ चना मुझे हुआ। उसके बाद मैंने एक बुक स्टार्ट की है बिल्ड डोंट टॉक, ये राज शर्मानी ने लिखा, बहुत अच्छी बुक है। आज का मेरा खाना ये रहा। चलिए भाई कल मिलते हैं।